गैस क्या आपको भी ऐसे साउंड चाहिए? पहले साउंड सुन लो लेने का। हाँ, सुन लिया, अब आगे चल। मैं हूँ टेक्स्ट एडिट, जो आपको डे बाय डे नए नए एडिटिंग कोर्स देता रहता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट। गाइस आपको अपने क्रोम को खोलना है और क्रोम के सर्च बार पे आपको लिखना है माई इंस्टेंट। माई इंस्टेंट लिखने के बाद आपके सामने इंटरफेस एक वेबसाइट हो जाएगी। उस वेबसाइट पे क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे ऐसे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जो आपको वीडियोस वाले नहीं देते। ऐसी और वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक करें और मेरे इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो करें।